हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्ट्राइडर के बारे में। स्ट्राइडर जो है वो यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम्स में 5 मार्क्स में पूछते हैं। ठीक है, तो ये सर्जरी का क्वेश्चन है। स्टार्ट करते हैं। इसकी डेफिनेशन क्या है? स्ट्राइडर इज़ अ नॉइजी रेस्पायरेशन। तो क्या है? एक नॉइजी रेस्पायरेशन है विच इज़ प्रोड्यूस्ड बाय टर्ब्यूलेंट एयर फ्लो थ्रू द नैरोड एयर पैसेज। तो ये नॉर्मल एयर पैसेज है। ठीक है, ट्रेकिया, ब्रोंकस, तो ये नॉर्मल एयर पैसेज है। ठीक है, नैरोड एयर पैसेज थोड़ा सा ऐसा हो जाएगा, पतला पतला एकदम। तो यहाँ से अब एयर कैसे फ्लो हो पाएगा? तो एयर जो है वो इस तरीके से फ्लो होगा, टर्ब्यूलेंट एयर पैसेज हो जाएगा। इसकी वजह से क्या होगा? नॉइजी रेस्पायरेशन होगा। इसी कंडीशन को हम स्ट्राइडर कह रहे हैं। सिंपल सी डेफिनेशन है, स्ट्राइडर इज़ अ नॉइजी रेस्पायरेशन विच इज़ प्रोड्यूस्ड बाय टर्ब्यूलेंट एयर फ्लो थ्रू दी नैरोड एयर पैसेज। इतना डेफिनेशन लिख दिया हमने। अब क्या लिखेंगे? टाइप्स ऑफ स्ट्राइडर। तो 3 बेसिक टाइप ऑफ स्ट्राइडर हैं: इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर, एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर और बाईफेजिक स्ट्राइडर। इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर में क्या होता है? इट इज़ प्रोड्यूस्ड इन ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन ऑफ द सुप्राग्लॉटस और फेरिंग्स। ठीक है, फेरिंग्स। तो इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर कब प्रोड्यूस होता है? 2 कंडीशन में, ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन ऑफ द सुप्राग्लॉटस और फेरिंग्स। Expiratory stridor is produced in the lesion of thoracic, trachea, primary secondary bronchi। और biphasic जो है वो दोनों में, seen in lesions of glottis, subglottis, cervical trachea, सब में। तो इस सिंपल सी ये एक एक लाइन लिखनी है। इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर कब देखने को मिलता है हमें? जब हमें 2 कंडीशन में, ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन ऑफ सुप्राग्लॉटिस एंड फेरिंग्स। यहाँ पे जब ऑब्स्ट्रक्शन होगा, कोई भी ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन होगा सुप्राग्लॉटिस और फेरिंग्स में, ठीक है, तो हमें इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर देखने को मिलेगा। एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर हमें कब देखने को मिलेगा? व्हेन देयर इज लीजन इन द थोरैसिक ट्रेकिया, प्राइमरी और सेकेंडरी ब्रोंकाई। तो ये ट्रेकिया, प्राइमरी, सेकेंडरी ब्रोंकाई में जब हमें लीजन्स देखने को मिले तो कौन सा वाला स्ट्राइडर होगा? एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर। और बाईफेजिक स्ट्राइडर जो है वो, इट इज़ सीन इन बोथ, इन द लीजन ऑफ ग्लॉटिस, इन द लीजन ऑफ ट्रेकिया, कुछ भी हो उसमें बाईफेजिक स्ट्राइडर देखने को मिलता है। अब इसके अंदर एग्जाम्पल्स लिखे हैं। इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर कौन सा डिजीज़ में? फॉर एग्जांपल हमने बोला फेरिंग्स इन्वॉल्व होगा, तो रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस अगर हो गया किसी में तो इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर देखने को मिलेगा। या लैरिंजोमैलेशिया, इस कंडीशन में भी इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर देखने को मिल रहा है। एक्सपायरेटरी वाला जो है वो ट्रेकिया और ब्रोंकस में अगर कोई लीजन होगा तो देखने को मिलेगा। तो ट्रेकियल स्टीनोसिस अगर हो गई, या फिर ब्रोंकियल फॉरेन बॉडी अगर उसमें आके फंस गया, तो इसकी वजह से हमें एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर देखने को मिल रहा है। ये 2 क्लियर हो गए। बाईफेजिक वाला जो है वो वोकल कॉर्ड पैरालिसिस में देखने को मिलता है या सबग्लॉटिस स्टीनोसिस में देखने को मिलता है। इतना हमें क्लियर हो गया। ये हमने लिख दिया टाइप्स ऑफ स्ट्राइडर। इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर विच इज सीन इन द ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन ऑफ सुप्राग्लॉटिस और फेरिंग्स। एक्सपायरेटरी स्ट्राइडर इज सीन इन द लीजन ऑफ थोरैसिक, ट्रेकिया, प्राइमरी एंड सेकेंडरी ब्रोंकाई। और बाईफेजिक वाला तो है ही, ग्लॉटिस, सब ग्लॉटिस और ट्रेकिया तक इन्वॉल्वमेंट अगर है तो वो बाईफेजिक स्ट्राइडर है। टाइप्स लिखने के बाद हम लिखेंगे ईटियोलॉजी। स्ट्राइडर की ईटियोलॉजी में क्या लिखा है? इट कैन बी कंजेनाइटल, इट कैन बी एक्वायर्ड। तो इफ़ इट इज़ कंजेनाइटल, कौन कौन सी कंडीशन में कंजेनाइटल देखने को मिलेगा, है ना स्ट्राइडर? तो लैरिंजोमैलेशिया, लैरिंजियल वेब, लैरिंग्स के अंदर अगर वेब हो गया, वेब फॉर्मेशन, तो लैरिंजियल वेब, लैरिंजियोमैलेशिया, लैरिंजियल वेब। सबग्लॉटिक स्टीनोसिस, वोकल कॉर्ड पैरालिसिस में भी, टंग और जॉ की एबनॉर्मेलिटीज़ अगर हो गई तो भी हमें स्ट्राइडर देखने को मिलेगा। तो ये तो कंजेनाइटल कॉज हो गए। कंजेनाइटल में कितने लिखे हैं? 5 लिखे हैं, टोटल 5 हैं। लैरिंजोमैलेशिया, लैरिंजियल वेब, सबग्लॉटिक स्टीनोसिस, वोकल कॉर्ड पैरालिसिस और टंग और जॉ एबनॉर्मेलिटीज़। ये हो गया कंजेनाइटल कॉज। अब एक्वायर्ड जो है वो फर्दर दो क्लासिफिकेशन है उसकी, ए फेब्राइल वाला और एक्वायर्ड वाला। ठीक है, तो ए फेब्राइल में कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं? ए फेब्राइल में लैरिंग्स के अंदर इडिमा, लैरिंजियल इडिमा हो सकता है, या फिर इंजरी हो गई, या फॉरेन बॉडी आके उसमें ऑब्स्ट्रक्ट कर गई, तो फॉरेन बॉडी ऑब्स्ट्रक्शन। अदरवाइज़ क्या हो सकता है? टॉन्सिलर हाइपरट्रोफी, एडिनो टॉन्सिलर हाइपरट्रोफी हो सकती है,
या पैपिलोमैटोसिस, तो ये ए फेब्राइल का इसमें लिखा है, इस कैटेगरी में है। ए फेब्राइल में पैपिलोमैटोसिस, इंजरी, फॉरेन बॉडी, लैरेंजल एडिमा और एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रोफी के केसेस में स्ट्राइडर देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट एक्वायर्ड के अंदर क्या लिखा है, जैसे एक्यूट लेरेंजाइटिस हो गया जो वायरल इन्फेक्शंस की वजह से मोस्टली होता है, उसके बाद बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से जो एक्यूट लेरेंजाइटिस हो गया, अदरवाइज एपिग्लोटाइटिस हो गया, लैरेंजोट्रेकाइटिस, डिप्थीरिया, रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस। अब बताओ मुझे रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस जो है उसके अंदर कौन सा टाइप ऑफ स्ट्राइडर देखने को मिलेगा, कमेंट में बताओ मुझे, ठीक है। तो रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस के अंदर हमें इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर देखने को मिलता है, ठीक है। आगे क्या लिखा है, पेरिटॉन्सिलर एब्सेस के केसेस में भी हमें स्ट्राइडर देखने को मिलेगा। तो एक्वायर्ड के अंदर हम क्या क्या लिख देंगे, एक्यूट लेरेंजाइटिस, एपिग्लोटाइटिस, डिप्थीरिया, रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस, पेरिटॉन्सिलर एब्सेस, ये हमने लिख दिया ईटियोलॉजी या फिर कॉज। मैनेजमेंट में क्या लिखेंगे, मैनेजमेंट में हम सबसे पहले हिस्ट्री टेकिंग, ठीक है। तो स्ट्राइडर इज़ अ फिजिकल साइन एंड इट इज़ नॉट अ डिजीज़, इट इज़ जस्ट अ साइन। अटेम्प्ट शुड ऑलवेज बी मेड टू डिस्कवर द कॉज, फाइंड आउट द कॉज। कोई अगर स्ट्राइडर नॉइजी रेस्पिरेशन की कंप्लेन लेके आ रहा है तो फाइंड आउट द कॉज। टाइम ऑफ ऑनसेट पूछो, वेदर इट इज़ कंजेनाइटल और एक्वायर्ड, लेरेंजाइटिस के बाद हो रहा है या किस चीज़ के बाद तो नहीं हो रहा, पेरिटॉन्सिलर एब्सेस, क्विंजी वगैरह। तो टाइम ऑफ ऑनसेट पूछो, वेदर इट इज़ कंजेनाइटल और एक्वायर्ड। मोड ऑफ ऑनसेट पूछो, सडन ऑनसेट अगर है तो फॉरेन बॉडी, इडिमा, ये सब देखो। ग्रेजुअल और प्रोग्रेसिव है तो पैपिलोमैटोसिस, हेमेंजियोमा, लेरेंजोमलेशिया, इन सब के बारे में देखें, ठीक है। तो मोड ऑफ ऑनसेट पूछना है, सडन ऑनसेट है कि ग्रेजुअल ऑनसेट है। ड्यूरेशन पूछना है, शॉर्ट ड्यूरेशन का है तो अगेन फॉरेन बॉडी इन्फेक्शन हो सकता है, अगर लॉन्ग ड्यूरेशन का है तो अगेन लेरेंजोमलेशिया, लेरेंजियल स्टीनोसिस, टंग और जो एबनॉर्मेलिटीज़ हो सकती हैं। रिलेशन टू फीडिंग देखना है, तो फॉरेन बॉडी, ईसोफेगस वगैरह वगैरह, ईसोफेजियल एट्रेशिया। उसके बाद साइनोटिक स्पेल्स देखनी है, एस्पायरेशन और इंजेक्शन ऑफ फॉरेन बॉडी, तो इंजेस्ट नहीं किया है कुछ, ठीक है। लेरेंजियल ट्रॉमा, ब्लंट इंजरी टू लैरिंग्स, एंडोस्कोपी, ठीक है, एंडोस्कोपिक सर्जरी, इन सब में भी ये प्रोसीजर्स में लेरेंजियल ट्रॉमा हो सकती है। तो ये सब पूछना है हमें। हिस्ट्री, टाइम ऑफ ऑनसेट, ठीक है, मोड ऑफ ऑनसेट, ड्यूरेशन, एस्पायरेशन, इंजेक्शन ऑफ फॉरेन बॉडी, लेरेंजियल ट्रॉमा वगैरह। अब क्या करेंगे, फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे। Because stridor, this noisy respiration, it is always associated with respiratory distress. There may be recession in the suprasternal knot, sternum, intercostal spaces and epigastrium during inspiratory efforts. तो ड्यूरिंग इंस्पायरेटरी एफर्ट्स हमें कुछ ना कुछ एबनॉर्मेलिटी डिटेक्ट हो जाएगी, बिकॉज दिस स्ट्राइडर इज़ ऑलवेज एसोसिएटेड विद सम काइंड ऑफ रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस देखने को मिलता है। नोट वेदर स्ट्राइडर इज़ इंस्पायरेटरी, एक्सपायरेटरी और बाइफेजिक। अब उसका टाइप तुम पता कर लो कि इंस्पायरेटरी टाइप ऑफ स्ट्राइडर है, एक्सपायरेटरी है कि बाईफेजिक टाइप ऑफ स्ट्राइडर है। ओके, तो यहाँ से हम जब पता करेंगे तो हमें पता चल जाएगा, लोकेशन उसकी पता चल जाएगी। नोट एसोसिएटेड कैरेक्टरिस्टिक ऑफ स्ट्राइडर, स्नोरिंग, स्नॉटिंग साउंड अगर है तो नेजोफेरेंजियल कॉज है, गर्गलिंग साउंड और या फिर मफल्ड वॉइस है तो फेरेंजियल कॉज है, होर्स वॉइस है तो लेरेंजियल कॉज है, ठीक है। एक्सपायरेटरी वीज है तो ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, एसोसिएटेड फीवर है तो इन्फेक्शन डिनोट कर रहा है, मतलब एक्यूट लेरेंजाइटिस, एपिग्लोटाइटिस, डिप्थीरिया, ये सब हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमें फिजिकल एग्जामिनेशन में मेन चीज़ क्या पता करनी है, हमें टाइप ऑफ स्ट्राइडर हम पता कर लें तो अपना आधा काम हो जाएगा। उसके बाद फिर हम उसका जो भी उसकी नॉइजी रेस्पिरेशन है तो उसका हमें कैरेक्टर पता करना है कि अगर स्नॉटिंग साउंड है, स्नॉटिंग तो नोज़ या नेजोफेरेंजियल कॉज हो सकता है, अगर गर्गलिंग साउंड आ रही है तो फेरेंजियल कॉज हो सकता है, इफ़ होर्स वॉइस आ रही है तो लैरेंजियल कॉज हो सकता है, एक्सपायरेटरी वीज हो रहा है तो ब्रोंकियल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है, एसोसिएटेड फीवर में एक्यूट लेरेंजाइटिस, एपिग्लोटाइटिस या डिप्थीरिया। ओके, तो ये हमने फिज़िकल एग्जामिनेशन देखा। अब रेडियोग्राफी जब करवाएंगे तो ऑब्वियस ही बात है, क्योंकि हम रेडियोग्राफी करवाएंगे तभी तो हमें रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन देखना है हमें, है ना, कि कुछ और तो नहीं है। तो एक्सरे चेस्ट एंड सॉफ्ट टिश्यू ऑफ द नेक करवाएंगे, एंटीरो पोस्टीरियर व्यू और लेटरल व्यू में एक्सरे चेस्ट एंड सॉफ्ट टिश्यू ऑफ द नेक। नेक्स्ट इन्वेस्टिगेशन फ्लोरोस्कोपी करवा सकते हैं, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन टू सी द चेस्ट मूवमेंट, ड्यूरिंग एक्सपायरेशन टू सी द chest movement, what fluoroscopy. Then tomography of the chest, CT scan for mediastinal mass, angiography,
सीटी स्कैन, ठीक है, और डायरेक्ट लेरिंजोस्कोपी कर सकते हैं, लेरिंजोस्कोपी विदाउट एनेस्थीसिया। ट्रीटमेंट क्या करेंगे? वंस द डायग्नोसिस इज मेड, एग्जैक्ट कॉज शुड बी ट्रीटेड, जो भी कॉज है उसको ट्रीट करना है। तो ये देखो, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें स्ट्राइडर में सबसे पहले तुम्हें डेफिनेशन लिखनी है। इट इज़ अ नॉइजी रेस्पिरेशन विच इज़ प्रोड्यूस्ड बाय टर्ब्यूलेंट एयर फ्लो थ्रू द नैरोड एयर पैसेज। टाइप्स में इंस्पायरेटरी, एक्सपायरेटरी और बाईफेजिक। इंस्पायरेटरी स्ट्राइडर जो है वो कहाँ पे हो रहा है? ऑब्स्ट्रक्टिव लीजन ऑफ द सुप्राग्लॉटिस और फैरिंग्स में। एक्सपायरेटरी जो है वो ट्रेकिया, ब्रोंकस, प्राइमरी और सेकेंडरी ब्रोंकस में है। बाईफेजिक बोथ ग्लॉटिस, सब ग्लॉटिस, सुप्राग्लॉटिस, सर्वाइकल ट्रेकिया, सब कुछ अगर इन्वॉल्व है तो बाईफेजिक टाइप ऑफ स्ट्राइडर। उसके बाद तुम्हें लिखनी है ईटियोलॉजी। कंजेनाइटल हो सकता है, एक्वायर्ड हो सकता है। कंजेनाइटल में लैरिंग्स वाला लेरिंजोमेलेशिया, लेरिंजियल वेब हो सकता है। सब ग्लॉटिक स्टीनोसिस, वोकल कॉर्ड पैरालिसिस, टंग जॉ एबनॉर्मेलिटीज़। एक्वायर्ड के अंदर तुम्हें एफेब्राइल के अंदर क्या लिखा है? लेरिंजियल एडिमा हो सकती है, एडिनोटॉन्सिलर हाइपरट्रोफी, इंजरी, पेपिलोमेटोसिस। एक्वायर्ड के अंदर एक्यूट लेरिंजाइटिस, डिप्थीरिया, एप्सिस वगैरह, रेट्रोफेरेंजियल एप्सिस वगैरह। मैनेजमेंट में हिस्ट्री लो सबसे पहले, ये सारी टाइम ऑफ ऑनसेट, कैसे स्टार्ट हुआ, मोड ऑफ ऑनसेट, सडन था कि ग्रेजुअल था, ड्यूरेशन, ओके, साइनोटिक स्पेल्स वगैरह, लेरिंजियल ट्रॉमा, एंडोस्कोपी या इंट्यूबेशन, इन सब की हिस्ट्री तो नहीं है, फॉरेन बॉडी इंजेक्शन तो नहीं हो रखा है, ये सब हिस्ट्री लो। उसके बाद फिर तुम्हें करना है फिजिकल एग्जामिनेशन। लैरिंजोस्कोपी भी कर सकते हैं डायरेक्टली। फिजिकल एग्जामिनेशन में नॉइज़ एसोसिएटेड कैरेक्टरिस्टिक ऑफ स्ट्राइडर, उससे हमें पता चल जाएगा। और कुछ रेडियोग्राफिक एग्जामिनेशन में एक्सरे, फ्लोरोस्कोपी, सीटी स्कैन, डायरेक्ट लेरिंजोस्कोपी। ट्रीटमेंट में एग्जैक्ट कॉज जो भी है उसको हमें ट्रीट करना है। तो ये हो गया हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्ट्राइडर के बारे में। ये 5 या 10 मार्क्स में पूछते हैं, सर्जरी का क्वेश्चन है ये। एक बार रीड कर लेना, अब हो जाएगा याद।